फर्क नहीं पड़ता किसी मौसम का। रमजान के आगे हार जाएगी गर्मी भी, रोजेदार के ईमान से। एक बार फिर दिल में खुशियों का पैगाम आ रहा है। मुबारक हो दोस्तों, रमजान आ रहा है। अल्लाह तेरा है एहसान, एक हुए सारे इंसान, सज गए घर घर दस्तरखान, नूरे रमजान।